भाई बढ़ते हैं पहली गेंद की तरफ। आए भाई आए। तनवीर भाई की मासूमाना सवाल कर भाई। डॉक्टर साहब ये सवाल ऐसा है, देखें अभी अभी आसान हो जाएगा अभी। भाई देखें, हर चीज की आवाज को कुछ कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जो बादलों की आवाज होती है ना, बादलों की जब बादल होते तो उसकी आवाज को कहते हैं गरज, है ना? बादल गरजते हैं। हाँ, और जो गरजते हैं वो बरसते नहीं है तनवीर भाई। अच्छा सही कह रहे हैं, है ना? बिजली नहीं ऐसे। वसीम भाई वेल डन। तो मैं ऐसे ही बात यार एक मिनट एक दफा और वेल डन वसीम भाई। बादल गरज। अच्छा, इसी तरह जो बिजली होती है, बिजली की उसको कहते हैं कड़क। बिजली कड़कती है, सही है? तो बादल गरजता है। या मसलन जो सिक्के होते हैं ना, कॉइन्स, उनकी जो आवाज होती है उसको कहते हैं खनक। बादलों की गरज, बिजली की कड़क, सिक्कों की खनक, वो तबला जो होता है तबला, उसकी थाप, सही है? ये हर चीज की आवाज को कुछ कहते हैं। आपसे सवाल ये है कि आप मतलब चले मसलन मटके से अगर पानी निकल रहे हैं, सराही से या मटके से पानी निकल, तो उस पानी की आवाज को क्या कहते हैं? ये आपसे सवाल है, सही है? अभी ये शायद मुश्किल लग रहा हो, लेकिन वो ये देखिए सुराही है, ठीक है? इससे जब पानी निकालेंगे तो इसकी आवाज को क्या कहते हैं, सही है? अब आपको घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये सवाल का जवाब बहुत ही कम लोगों ने सही दिया है पहले राउंड के। देखते हैं आज आप क्या करते हैं। इन तीनों से जरा मशवरा कर लेते हैं, क्या ख्याल है? आप बताएं डॉक्टर साहब और अबू बकर साहब कि हम सबसे पहले किसको बोलेंगे, जरा जवाब बताएं हमें। इन तीनों में से किसी एक के पास बिल्कुल सही जवाब है, ये बता दूं मैं आपको। पहले इनसे मेरे ख्याल में हकीम साहब बड़े पहले ये बता दें। हकीम साहब बड़े पहले ये बता दें। अच्छा, एक ही बात है, हम तो एक दूसरे से इलाज कराते रहते हैं। एक दूसरे से। हाँ, मैं बता देता वो हूँ। पहले इनसे पूछने चले, वो डॉक्टर साहब कह रहे नहीं, हकीम साहब से पूछने। भाई डॉक्टर सुने भाई, सुने गौर से, सुने गौर से सुनिएगा, गौर से। बताएं। ये आपने सुराही उठाई, हाँ। ठीक है, थोड़ी सी हिलाई और गिलास में थोड़ी सी गिराई, तो जब गिरी तो आवाज आई गट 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 या फिर गट गट गट। आई समझ में? पानी जब गिरता है सुराही से तो आवाज आती है गट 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 गट। नहीं, आप कह रहे उस आवाज को गट गट कहते हैं। गट गट गट। हाँ, ये गट गट गट। कैसे करते? गट गट गट। अच्छा, पहले क्या? अच्छा, ऐसे भी कर सकते हैं, तो इसकी इन स्विंग भी हो जाती है गट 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 गट। हाँ, ऐसे भी। सही है भाई। कैसी आवाज है पानी की के ख्याल में? बताएं कैसी है? हंसी के मारे आवाज नहीं। हंसी के मारे आवाज नहीं। पहला ऑप्शन है उसको कहते हैं गट गट गट, ठीक है भाई? अब दूसरा सुने, दूसरा किससे सुने? इनसे। अब डॉक्टर, हाँ अब आप बताएं भाई, बताएं आपका क्या ख्याल है? भाई आपको प्यास लगी हो, हाँ आप गए हैं, सही है। पहले तो एक आवाज आती है डिस्पेंसर की, रात को बिला वजह जब मर्जी होती है हुड़ुम, एक आवाज आती है। मर्जी का मालिक है डिस्पेंसर, एक तो ये बात सही है। अब आपने स्टेथोस्कोप लगाया, स्टेथोस्कोप लगा के आप निकले, प्यास लग रही है तो आपने सुराही ली है, दिखाई गई सुराही ली, सुराही को आपने उठाया, सही है। बड़ी एक कार्टून टाइप आवाज आती है भाई, वो क्या? डोनाल्ड डक टाइप, वो कैसी? इस तरह से आवाज आती है। कैसी? ये कैसी आवाज? ये है आवाज। ये क्या आवाज है? ट्राई तो करें। ये कैसी आवाज है सर? एक बार और बताना कि हमें याद रहे ना। मैंने सुराही रखनी है, जल्दी बताएं। अच्छा बताएं क्या भाई? आवाज सुन ले गौर से, ताकि हमको फिर जवाब देना। हाँ भाई क्या है? ऐसी ही आवाज होनी चाहिए। कैसी? सही है भाई। एक आवाज गट गट कहते हैं उसको। एक है ये, मैं नहीं कर सकता भाई, ये दो आवाज है, ठीक है? ये आगा भाई कर लेंगे। अच्छा ये आगा भाई कर लेंगे, आप कर सकते हैं क्या? आगा भाई की सुराही फटी हुई है, आधा पानी निकल रहा है। आगा भाई, ये सुराही की आवाज, ये सुराही का बेड़ा गर्क हो गया भाई। आप इनसे सुनते हैं, है ना? जी, आदि भाई आप बताएं भाई क्या होता है, आप बताएं। सर मैं आपको जवाब दूंगा, हाँ, और शिजा और फिजा की मदद भी करूंगा। ये शिजा फिजा नहीं है भाई। अच्छा, ये शिजा फिजा यार नहीं, वो नहीं है भाई। अच्छा सर, आपने सुराही उठाई, इधर शिजा फिजा याद आ गया। आपने सुराही उठाई, ये सुराही उठाई, इसको ऐसे किया, ठीक है? आवाज आई, हाँ, आवाज नहीं आ रही? नहीं खाली है ना ये वाली, इसमें पानी नहीं है।
फिर आपने दूसरी उठाई, हाँ दूसरी उठाई, हाँ उसको यूं किया, हाँ, अब आवाज आई। आवाज आई, ये तो भरी हुई है, इससे आवाज क्यों नहीं आ रही? पीछे से लीक है, ये भी खाली हो गई है। आजकल सही हाँ, सुराही है सही ना? वाली सुराही उठाए यार, तीसरी सुराही उठाई चाइना आप। की सुराही उठा रहे हैं। ये सुराही सही है। हाँ। इसको यूं किया, हाँ। आवाज आई, हाँ रुक जाए ना, रुक क्यों नहीं रहे? अबे रुक क्यों नहीं रहे भाई, रुक क्यों नहीं रहे? हो गया आवाज, अरे भाई आ गई आवाज भाई, प्लीज चुप हो जाए आप रुक क्यों नहीं रहे थे? ये बड़ी थी, जरा पानी ज्यादा था इसमें। ये सुराही पीछे किसी ये अगर थोड़ी देर तक पानी निकलता रहता मैं इंजेक्शन लगा। हाँ ये सुराही जिंदगी में पहली दफा देखी। नहीं यार, वसीम भाई पहले स्पीकर बंद था, अभी चालू हो गया स्पीकर। बंद ही नहीं हो रहा भाई। अब ना जवाब रिपीट नहीं करना है, ठीक है, खाली ना तीनों बस आवाज एक एक दफा बता दे, मेरा फाइनल जवाब। आप दोनों ही आपस में मशवरा कर सकते हैं आज, ठीक है भाई? सही है ना? क्या बता देंगे क्या है? हैं? हाँ वही ना, वसीम भाई मैंने देख लिया, देख लिया? आपने ऐसे कर लिया, ऐसे आपने यूनिस नहीं नहीं मैंने ऐसे नहीं किया आपने भाई। किया। जल्दी से खाली आवाज बता दें, क्या है? ठीक है, क्या है आवाज? हाँ नहीं, ये अलग थी, ये अलग थी, अलग। जल्दी में बोल दिया, जल्दी में निकल गया। आवाज बताएं। हाँ, शट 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 शट। ठीक है, और आप बताएं। कट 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 अब बताएं भाई, आपके पास 5 सेकंड है। वो अगर आपका क्या ख्याल है? नहीं नहीं, हिंट लेने की इजाजत नहीं है, अगले सेगमेंट में इजाजत होगी, इस वाले में नहीं है। आप दोनों ही बताएंगे, आप दोनों बताएंगे। आप वो उनकी है। किनकी? सोच लो अहमद भी, हम में तीनों में से कोई गलत भी और सही भी हो सकता है। हाँ। सोच लो। अहमद, ये अबू बकर को लग रहा है कि ये आतिफ अंकल सही बता रहे हैं, हादी भाई, हादी भाई। और जबकि अहमद को लग रहा है कि आदि भाई सही बता रहे हैं। दोबारा सोच लो। अबू बकर साहब सोच रहे हैं बहुत गौर से, अबू बकर सही सोच रहे हैं मुझे लग रहा है। और आप क्या सोच रहे मशवरा दे सकते हैं। हो? आप क्या सोच रहे हो? वो वाला ये वाले आतिफ भाई, ये आतिफ भाई। ये आते भाई। दिमाग चल रहा है आतिफ जी। भाई पक्की बात है? दिमाग चल रहा है लॉक बहुत। कर साहब से इन्होंने क्या आतिफ भाई कह क्योंकि दिया। आप पहले कह रहे थे कि आदि भाई। नहीं अभी हम एक बार मेरा फिर से भाई आवाज था। सुना देते एक हैं बार फिर से कर लेते हैं। सुना दे, कट फिर से कट सुना कट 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 शट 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 शट। आखिरी 5 सेकंड दे रहा हूं और इसके दौरान आपको फाइनल कर देना है। मैं और ऑडियंस गिन रहे हैं। 5। वो आते भाई ना। आतिफ भाई लॉक कर दें, नहीं चाहिए गिनती। वो कह रहे हैं कि सही जवाब जो है वो आतिफ भाई का है, यानी कि सही आवाज कौन सी है? घट घट गट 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 गट। पानी गीला होता है, शट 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 शट। आप लोगों का क्या ख्याल है, किसका जवाब सही है? आपके ख्याल में ये अहमद ने सही जवाब दिया है? आपके ख्याल में अबू बकर साहब ने सही जवाब दिया है? ये कह रहे हैं कि आतिफ साहब ने सही जवाब दिया है, यानी कि अहमद साहब ने और अबू बकर साहब सही जवाब दिया है, और अहमद साहब और अबू बकर ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। गट गट गट, क्या बात! ओहो, सुराही से पानी निकलने की आवाज गट गट होती है या गट गट होती है? बिल्कुल सही है। बहुत सारी तालियां बजा दे भाई। हम एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद आते हैं दूसरी बॉल के साथ। आप देख रहे हैं कोका कोला, हर लम्हा पुरजोश। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बामसूख जराए से मुसद्दिका खबरों, तज्जियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट। ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।